मनाली में इस टाइम भी बस बर्फ़ पड़ी हुई है, आप हमारे पीछे देख ही सकते हैं। आपको दिखाता हूँ उसका भी। Village, and this is inside the village of Grahan. See. तो कल भैया आपने सही मचा दिया था, जो आपने कल गाने गाए थे आपने मचा डाला था, कैमरा अच्छे से बजा डाला था। थैंक यू। तो कुछ कहना चाहोगे पब्लिक? बिल्कुल। So guys, please follow us on Facebook, Instagram, and make sure you book your tickets now. Bye. मचा देंगे, ये मचाएंगे और जो नहीं नाचते उसे भी नचाएंगे। क्या बोलते हैं पब्लिक? बहुत हार्ड। ट्राइपॉड वॉज क्वाइट शेकी, सो अब मैं जो भी ब्लॉग बनाऊंगा वो मैनुअली करूंगा, क्योंकि यहाँ पे मेरा ट्राइपॉड भी उतना टाइट नहीं है, दूसरा कि यहाँ पे पत्थर इतने हैं तो वो शेक कर रहा है। तो वी गोना डू ऑल दिस शिट मैनुअली, सो लेट्स सी हाउ इट गोस। मेरा ये मानना है कि आप दो चीज़ें कर सकते हो लाइफ में, या तो अपने कंफर्ट जोन में बैठो या यहाँ आके घूमो। क्योंकि यहाँ आए हो तो आपको कंफर्ट जोन छोड़ना पड़ेगा, और कंफर्ट जोन अपना आना तो घर पे बैठना पड़ेगा। Won't bend, lighting up the darkest shadows, effervescent glow. If all you feel is there, no, let go. ये देखो, ये हमारे मॉडल दिल्ली से। हाँ, जो भी अच्छे को टक्कर देने वाले हैं। फैजलपुरिया नहाए नहीं है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। आ जाओ बेंड करके आ जाओ। ये छोटा वाटरफॉल जो कि आप देख सकते हैं, ये बड़ा वाटरफॉल। और ये मेरे हाथ बहुत ज़्यादा गंदे हो रहे हैं, क्योंकि अभी हम इस रास्ते को पार करके आए हैं, जिनको अभी ये कर रही हैं, तो थोड़े से हाथ गंदे हो गए हैं, इसलिए ब्लॉगिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, बट कोई दिक्कत नहीं। कुछ कहना चाहोगे इसके बारे में, इस ट्रिप के बारे में? बहुत एग्जॉस्टिंग है, बट वी आर हैविंग फन। Feel my love, I know you're mine. I'm so sorry. फ्लैप लगा हुआ, लेजेंडरी काम होने वाला था अभी, बहुत बड़ा फ्लैप लगा के फोटो। I'm so sorry. Say it one more time. Do you feel my love? तो एक चीज़ पता चली अभी, जो ये बर्फ़ है इसके नीचे एक वाटरफॉल बह रहा है, तो इस बर्फ़ पे चढ़ना ठीक नहीं हुआ। ये हमारे पास है बर्फ़, इसको हमने छोड़ा, और आप देख सकते हैं ये है बर्फ़, जो कि है अ बिट डर्टी, बट हू गिव्स अ फक। अब हम इससे एक गोला बना के भागने वाले हैं, ये देखो। और अब हमें फ़ोन ये अद्दा मार दूं क्या इसको? भाग अद्दा पड़ेगा। तो जो ये ब्रीज मुंह पे पड़ रही है और ये जो हवा चल रही है, इसका एक अलग ही फील है।
कूद जा। सारे कपड़े गीले हो चुके हैं सबके, और फोटो खिंचाते खिंचाते पीछे से पानी आ रहा था तो हम पीछे से भी गीले हो चुके हैं, तो पीछे से हम मुंह दिखाने के लायक नहीं रहे। तो अब हम वापस जा रहे हैं और काफ़ी सही रहा ये वाटरफॉल वगैरह देखना। तो अब कसोल चलते हैं वापस।